नेक्स्ट चैप्टर पर आते हैं, चैप्टर नंबर 7 जो है साउंड्स ऑफ वोवेल यू। तो हम वोवेल्स की जर्नी करते करते हमारे लास्ट स्टेशन यू पर आ चुके हैं। हमने पढ़ा है ए, ई, आई, ओ। आज हम पढ़ेंगे यू। तो चलिए इसे पढ़ना शुरू करते हैं। When vowel U comes between two consonants, it gives the sound of U, as in cup। तो हमने यहाँ पर क्या समझा कि जब वोवेल यू है वो दो कॉन्सोनेंट्स के बीच में आता है तो वो कैसा साउंड करता है, जैसे कि एक कप। तो चलिए ऐसे ही वर्ड्स को देखते हैं वोवेल यू के साथ में कि वो अलग अलग कॉन्सोनेंट्स के साथ कैसा साउंड करते हैं। रीड द वर्ड्स अलाउड एंड नोट देयर साउंड। सबसे पहले क्या है, कप, CUP कप। उसके बाद है टब, TUB टब। JUG जग, GUN गन, SUN सन, MUG मग, NUT नट, BUD बड, BUS बस, BUN बन, CUB कब, RUN रन। तो देखा आपने, वोवेल यू जो साउंड होता है वो अलग अलग कॉन्सोनेंट्स के साथ में अलग अलग साउंड करता है। चलिए इसे मेरे साथ रीड आउट कीजिए। रीड अलाउड। हग, डग, कट, रब, डब, गम, नन, फन, हब, सम, सब, पब, मड, बट, रग, बग। वेरी गुड। तो चलिए अब देखिए, लेट अस रीड। अ कप, अ टी, अ कप ऑफ हॉट टी। तो यहाँ पर हमने वोवेल यू साउंड के बारे में जाना कि वोवेल यू साउंड अलग अलग कॉन्सोनेंट्स के साथ में कैसा साउंड करता है। तो यहाँ पर हमने पांचों ही वोवेल्स को अच्छे से समझ लिया है कि वो अलग अलग कॉन्सोनेंट्स के साथ में कैसा साउंड करते हैं और उनके क्या क्या यूजेस हैं। चलिए एक बार हम वर्क विथ फन यानी कि एक्सरसाइज इसकी कंप्लीट करते हैं। फिल इन द ब्लैंक्स विद द वोवेल यू एंड रीड अलाउड। अब आपको यहाँ पर इन पिक्चर्स में जो मिसिंग लेटर है यानी कि वोवेल यू उसे कंप्लीट करके लिखना है। वर्ड्स जो हैं वो मैच कर। CUB कब, BUD बड, GUN गन, TUB टब, CUP कप, BUS बस। तो यहाँ पर हमने जो मिसिंग वोवेल लेटर था यू उसे ऐड किया और इन वर्ड्स को कंप्लीट किया। नेक्स्ट ये दिया है आपको, सर्कल द वर्ड विच डज नॉट राइम इन ईच बॉक्स। जैसे हमने लास्ट वोवेल के साथ में एक्टिविटी की थी ऐसे ही यहाँ भी करना है। बॉक्सेस में आपको 3 वर्ड्स के ग्रुप्स दिए गए हैं, जिनमें से जो वर्ड राइम नहीं करता उसे आपको सर्कल करना है। पहला देखते हैं, रन, बन, टॉप। तो कौन सा अजीब सा वर्ड है इसमें जो राइम नहीं करता, टॉप। जी हाँ, तो यहाँ पर आप टॉप को सर्कल करेंगे। उसके बाद है जग, हेन, मग। तो यहाँ पर आप हेन को सर्कल करेंगे। उसके बाद है रन, बन, कैप। तो यहाँ पर आप कैप को सर्कल करेंगे। वेरी गुड। अपनी पेंसिल को नीचे नहीं रखना, और भी बाकी है। चलिए और देखिए, टैप, बट, कट। तो यहाँ पर कौन सा वर्ड है जो राइम नहीं करता, टैप। तो टैप पर आप सर्कल करेंगे। उसके बाद देखिए, गन, पेन, सन। तो यहाँ पर आपको कौन सा सर्कल करना है, जी हाँ, पेन। उसके बाद में लास्ट बॉक्स देखिए, गम, सम, जिप। तो यहाँ पर आपको कौन सा वर्ड सर्कल करना है, जी हाँ, जिप। तो यहाँ पर आप जिप पर सर्कल करेंगे। तो यहाँ पर आपका पूरा चैप्टर होता है कंप्लीट। चलिए अब देखते हैं एक्टिविटी टाइम। सबसे पहले आपको क्या दिया है, फिल इन द बॉक्सेस विथ AEIOU टू कंप्लीट द वर्ड्स। अब जैसे कि हम सारे ही वोवेल्स को अच्छे से पढ़ चुके हैं तो हम जानते हैं कि हमें कौन से वर्ड में कौन सा वोवेल लगाना है जिससे वो वर्ड सही स्पेलिंग के साथ में कंप्लीट हो सके। तो यहाँ पर हमें कुछ पिक्चर्स दिए हैं और कुछ वर्ड्स हैं जिनमें वोवेल्स मिसिंग हैं। तो चलिए सही वोवेल्स को अप्रोप्रिएट वर्ड में ऐड करते हैं और वर्ड्स को कंप्लीट करते हैं। सबसे पहले क्या पिक्चर दिया है आपको,
ये है एक जेट। तो जेट में आप कौन सा वॉवल लगाएंगे? यस, करेक्ट। आप यहाँ पर लिखेंगे JET, जेट। उसके बाद क्या है? उसके बाद है हेन। हेन में कौन सा वॉवल आएगा? वेरी गुड, यहाँ पर भी ई आएगा, HEN, हेन। नेक्स्ट इज अ टॉप, TOP, टॉप। बेड, BED, बेड। वेरी गुड। उसके बाद है फॉक्स, FOX, फॉक्स। उसके बाद जिप, ZIP, जिप। लिप, LIP, लिप। सन, SUN, सन। वैन, VAN, वैन। गन, GUN, गन। रैट, RAT, रैट। और पैन, PAN, पैन। टब, TUB, टब। बन, BUN, बन। डॉग, DOG, डॉग। और लास्ट में क्या दिया है आपको? लॉग, LOG, लॉग। ये एक वुडन लॉग है। नेक्स्ट एक्सरसाइज पर आते हैं। फिल अप द बॉक्सेस विथ मिसिंग वॉवल्स एंड मैच विद द करेक्ट पिक्चर। तो यहाँ पर आपको जो वर्ड्स दिए हैं उनको आपको पहले तो वॉवल लगा के कंप्लीट करना है और फिर उनको उनके पिक्चर के साथ मैच करना है। सबसे पहला क्या दिया है आपको? N-T। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं NET, नेट। आपको नीचे नेट का पिक्चर दिया है तो आप उससे मैच करेंगे। उसके बाद है C-T। तो यहाँ पर आप लिखेंगे CAT, कैट। कैट से मैच करेंगे। उसके बाद है JUG। तो यहाँ पर आप उसे जग से मैच करेंगे। उसके बाद है NUT, नट। नीचे आपको नट का पिक्चर भी दिया है तो आप उससे मैच करेंगे। CAP, कैप। तो आप इसे कैप से मैच करेंगे। PIN, पिन। इसको पिन से मैच करना है आपको। HOT, हॉट। आपको हॉट से यानी कि गरम कप को मैच करना है। HUT, हट। आपको हट से हट को मैच करना है। COT, कॉट। आपको कॉट से कॉट को मैच करना है। JET, जेट। आपको जेट से जेट को मैच करना है। और लास्ट में क्या दिया है? HOT, हॉट, यानी कि जो गरम कप आपको दिख रहा है हॉट से आपको इसे मैच करना है। तो यहाँ पर हमने इन सभी वर्ड्स को कंप्लीट किया और उनके पिक्चर्स के साथ में उन्हें मैच किया। तो बच्चों, आपको सभी वॉवल्स अच्छे से समझ आए? हमने उनकी बहुत सारी एक्सरसाइज भी की हैं जिससे आपको बहुत अच्छी क्लैरिफिकेशन मिल गई होगी सभी वॉवल्स के लिए और उन्हें कैसे यूज करना है आपको ये भी समझ आया होगा।